हमारे ट्रैक्टर में इसका व्हील बेरिंग गया हुआ था, हमने आज खोला है और ये बताया गया है कि इस ट्रैक्टर में जब भी खड्डे में कूदता था बट बट की आवाज़ आ रही थी, इसलिए हमने खोला है। तो आज खोल के देखा तो हमारे ट्रैक्टर में ये शिकायत आने लग गई थी और नीचे से आयल निकल रहा था और ये व्हील में आयल आया और इसके बेरिंग के छर्रे बिखर चुके थे। खोल के देखा तो और ये टूटा हुआ बेरिंग निकला है। इसके साथ ही अंदर आयल भी ख़राब हो चुका था और मिट्टी जैसा एमरी आ गई थी, जिसके कारण आज हमने खोल दिया है। और ये बेरिंग जिसको हम साफ़ सफाई करके दोनों बेरिंग डालने हैं और यह डाल के हम आपको चालू करके बताएंगे बाद में। पार्ट 2 इसका बताया जाएगा। और ये हमारी एक्सल है जो इस नंबर की है और इसकी 2 आयल सीलें भी पूरी छिला गई है, ये भी डालनी है, इसलिए हम आगे का प्रोसेस बताएंगे।